क्या आप जानते हैं गिरगिट की जीभ उसके शरीर से दोगुनी लंबी होती है? फैक्ट नंबर 2। दुनिया में हर इंसान के लिए लगभग 2 मुर्गियां हैं। फैक्ट नंबर 3। एक हाथी का दिल औसतन 1 मिनट में 300 बार धड़कता है। फैक्ट नंबर 4। जब शार्क काटती है तो उनकी आंखें पीछे मुड़ जाती हैं और उनके दांत बाहर निकल आते हैं। फैक्ट नंबर 5। पहला नाइके जूता वफल आयरन पर बनाया गया था। फैक्ट नंबर 6। हाथी दिन में सिर्फ 2 घंटे ही सोते हैं। फैक्ट नंबर 7। जिराफ अपनी 21 इंच की जीभ से अपने कान साफ कर सकता है।